असुर बलिद भूल सांचे दरबार की जय। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम भक्रतुंड महाकाय भाषा भीते करा प्रभजे भुवनेशे। ओम ऋषभच दिव्याहते तत्र महासुरेन्द्र सेन्द्र सुलाभन्यपुयोगमास्ता कात्यायनिं दर्शुमुरेश्चलाभ विकाशि भक्ताः विकाशिताशः देवे प्रपन्नाति हरे प्रसीद प्रसीद मात्रा जगताखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरिकाय विश्वम् त्वमेश्वरि देवि चराचरस्य आधारभूता जगतस्तमेका महे स्वरूपे नयतः स्थितासि अपास्वरूपस्थितया त्वयेत आप्यायते कृष्णमलाङ्घवीर्ये त्वं वैष्णवीशक्तिरनाङ्गवीर्यं विश्वस्य वीर्यं परमासि माया सम्मोहितं देवि समस्तमेतत् त्वं मे प्रसन्न भुवि मुक्तिहेतुः विद्यः समस्तास्तव देविभेदः श्रियः समस्तः सकलजनसु त्वयेकया पूरितमं भयेतत् ते सुनेशाभ्यपरा परोक्तिः सर्वभूता गदा देवे स्वर्गमुक्तिर्वधायिने त्वं सुदा सुरेकाभा भवन्तौ परमोक्तयः सर्वस्य बुद्धिरूपेण जनस्य हृदि संस्कृते स्वर्गात्मवर्गते देवे नारायणे नमस्तुते कलाकाष्ठाधिरूपेण परिणामप्रधायिने विश्वस्य परतोषके नारायणे नमस्तुते सर्वमङ्गलमङ्गले शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्येत्रम्भके नौरे नारायणे नमस्तुते सृष्टिस्थिति विनाशानां शक्तिभूते सनातने गुणाश्रये गुणमये नारायणे नमस्तुते शरणागतदेनाथ परित्राणपरायणे सर्वस्यापि हरे देवे नारायणे नमस्तुते हंसयुक्ताभिमानस्य ब्रह्मानेरोपधारिणे कौशाम्बरकरिके देवे नारायणे नमस्तुते त्रिशूलचन्द्राधीतरे महाविश्ववाहिने माहेश्वरे स्वरूपेण नारायणे नमस्तुते मयूरकुक्कुटविते महाशक्तिधरे नगे कौमारेरोपसंस्थाने नारायणे नमस्तुते शङ्खचक्रकदाशारं गृहीत परमायुवे
ప్రసీద వైష్ణవే రూపే నారాయణే నమస్తుతే. ఘేతోగ్ర మహాచక్రే దష్టో ధృతవ సుందరే వరాహ రూపిణీ శివే నారాయణే నమస్తుతే. నృసింహరూపే నోగ్రే నృతమే త్రైలోక్యత్రాణ సహిత నారాయణే నమస్తుతే. కిరీటిణీ మహావజ్రే సహస్రనయనోజ్వలే ఘతప్రాణహరే చంద్రే నారాయణే నమస్తుతే. శివధూతే స్వరూపే నహతగత్య మహాబలే ఘోరూపే మహారావే నారాయణే నమస్తుతే. దశాకరాలవదనే శివమాలా విభూషణే చాముండ మండ మధునే నారాయణే నమస్తుతే. లక్ష్మీలజ్జే మహావిద్యే శుద్ధే పుష్ఠే సుధే ధ్రువే మహారాత్రి మహావిద్యే నారాయణే నమస్తుతే. మేధే సరస్వతీ వరే భూతిభృతామసే నియతే తాంప్రసీదేశే నారాయణే నమస్తుతే. సర్వస్వరూపే సర్వేశే సర్వశక్తి సమన్వితే ద్వైవసాహినో దేవీ దుర్జే దేవీ నమస్తుతే. ఏతత్తే వదనం సౌమ్యం లోచనద్వయభూషితం పాతునః సర్వభీతేభ్యః కాత్యాయనే నమస్తుతే. జ్వాలాకరాలమత్యుగ్రం అశేషాసురశూధనం త్రిశూలం పాతునో భీతభద్రకాలే నమస్తుతే. వీరస్తే దైత్యతేజాసే స్వరేణాపూర్వజాజగత్ స్వాఖండా పాతునో దేవీ పాపేభ్యో నాసుధానివ వసురాశ్రిగవసా పంకచ్చిదస్వే కరుజ్వల శుభాయ ఖడ్గో భవతో చండికే తాం నతాభయ. శేషానమః శతుష్టా వృష్టాతు కామాన సకలానమేష్టా స్వామాశ్రితానాం నవిపన్నరానాం స్వామాశ్రితాయ శ్రయతాం ప్రయాతి ఏతాకృతం జాతరణం ప్రయాధ్య ధర్మాధిషాం దేవి మహాసురానాం రూపే అనేకే బౌధ త్వమోపి కృత్తాంభిగేతాత్రకరోతి కాన్యా విద్యాసు శాస్త్రేషు వివేకదీపి స్వాధేషు వాకేషు చకాత్వధన్యా మమ త్వయర్తేతి మహాంధకారే విభ్రామయతే తదేవ విశ్వం రక్షాగ్రవిశాశనాగ యత్రాదయోగశుభయత్ర బాభానలోయత్ర తదాభిమధ్యే తత్ర స్థితాత్వం పరిపాసి విశ్వం విశ్వేశ్వరేతాం పరిపాసి విశ్వం విశ్వాత్మికాధారయసేత్య విశ్వం విశ్వేశ్వమంధ్యా భవతే భవంతి విశ్వాశయాయే త్వయి భక్తి నమ్రః. దేవీ ప్రసీద పరిపాలయనోర్వీర్య నిత్యం యథా సురభదా తదునేవ సద్యః పాపాని సర్వజగతాం వశమాన్నయాసు ఉత్పాతపాకజనితాశ్చ మహోపసరణాన్ ప్రణతానాం ప్రసీదత్వం దేవీ విశ్వాతిహారిణి ేలోకవాసినామేభ్యేలోకానాం వర్ధా భవ. దేభ్యోవాచ వర్ధాహం సుర్గణా వరం జన్మనశేషః తామృణద్ధం ప్రయక్ష్యామి జగతామువకారకం. దేవా ఊచుః సర్వాబాధా ప్రశమనం త్రైలోక్యసర్వేశ్వరి ఏవమేవ త్వయా కార్యం అశ్వయవ్యయ వినాశనం. దేభ్యోవాచ దేవస్వతంత్రే ప్రాప్తే అష్టావిశతిమే యుగే
శుంభోని శుంభశ్రేవాణ్యాపుత్రే మహాసురౌ నందగోపగృహే జాత యశోదా గర్వసంభవ తతస్తో నాశయిష్యామే వింధ్యాచల నివాసే పునరప్రతిరుద్రేణ రూపేణ పృథివీతలే అవతీర్యహనిష్యామే పిప్పచిత్తా సుదానవాన్ భక్ష్యంతానుగ్రహన్ పిప్పచిత్తాన్ మహాసురాన్ రక్తాధంతా భవిష్యందే దాడిమీ కుసుమోపమాః తతో మాం దేవతః స్వర్గే మర్త్యలోకే చ మానవాః కువంతో వ్యాహరిష్యంతి సతతం రక్తధంతికాం భూయశ్చ శతవార్షిక్యా మనాభిష్ట్యా మనల్మసి మునిభిః సంస్కృతా భూమౌ సంభవిష్యామి జౌలిజా తదః సుతేన నేత్రాణాం నిరీక్షిష్యామి యన్ముని కీర్తయిష్యంతి మనుజః శతాక్షేమితి మా తదః తదోహమగ్రణం లోకం ఆతం దేహ సమద్భవే భరిష్యామి సుహాశాభిరామృష్టే ప్రాణధారకై శాకం భరేతి విఖ్యాతం తదా యాశ్రామహం భవి తత్రైవ చ భరిష్యామి దుర్గమాఖ్యం మహాసురం దుర్గాదేవేతి విఖ్యాతం తన్మే రామ భవిష్యతి పునశ్చాహం తదా భీమం రూపం ధృత్వా హిమాచలే రక్షాసి వక్షయిష్యామి మునీనాం ప్రాణకారణాత్ తదా మా మునయః సర్వే స్తుష్యంతానం హ్రమూర్తయః భీమాదేవేతి విఖ్యాతం తన్మే రామ భవిష్యతి యదారుణాఖ్యశ్రైలోకే మహాబాధాం కరిష్యతి తదాహం భ్రామరం రూపం కృత్వా సంఖ్యే సర్వదం త్రైలోకసహితాధాయ వదిష్యామి మహాసురం భ్రామరేతి చ మహాలోకా సదా స్తోష్యంతి సర్వదః ఇత్థం యదా చ రామాదా దానవోత్థా భవిష్యతి తదా తదావతీర్యాహం కరిష్యామ్యలీసాంక్షయా. सायंकालीन आरती की इस पवित्र वेला में आप सब भक्तों का माँ भगवती के दरबार में अभिनंदन, आप सबका हार्दिक स्वागत. इस समय विश्व के कल्याण के लिए स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति की जा रही है. विश्व के कल्याण में ही हम सबका कल्याण है. इस समय वैदिक मंत्रों द्वारा षोडशोपचार से विधिवत इस दिव्य के अंदर माँ भगवती की पूजा, माँ की अर्चना की जा रही है. ऐसी मान्यता है कि जब माँ भगवती की पूजा होती है, पूजा के समय समस्त देवता गण भी करवत माँ भगवती स्तुति करते हैं. आरती की इस पवित्र वेला में जो ये भक्तजन भक्ति भाव से एकाग्रचित होकर के विशुद्ध मन से माँ भगवती का ध्यान करते हैं, माँ का नाम स्मरण करते हैं, माँ भगवती की स्तुति करते हैं, माँ भगवती प्रसन्नता पूर्वक उन भक्तों की प्रार्थनाओं को स्वीकार कर करके उन्हें वरदान देती हैं. आप सभी भक्तजन माँ भगवती के दरबार में विराजमान हैं. आप जो लक्ष्य लेकर घर से चले हैं, उसे लक्ष्य कर अपना ध्यान केंद्रित कर करके भक्ति भाव से माँ भगवती के चरणों का ध्यान करते हुए माँ से प्रार्थना करें. माँ भगवती आप आए हुए शरणार्थ भक्तों की प्रार्थनाओं को स्वीकार कर करके आपका आशीर्वाद दें, आपकी मनोकामना को, आपके मनोरथ को पूर्ण करें. ये आरती की वेला है, बड़ी उत्तम वेला है. इस पवित्र वेला में की भगवती की आराधना, अर्चना, पुण्यकर्म, माँ भगवती की स्तुति इसका अक्षय फल होता है. विद्वानों द्वारा आपके कल्याण के लिए, आपके सुख समृद्धि के लिए, आपके बुद्धि के लिए, आपके उन्नति के लिए, आपके दीर्घायु के लिए स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति की जा रही है. यह स्तोत्र वास्तव में परम कल्याणकारी हैं, सुख शांति सुख समृद्धि को देने वाले हैं, धन धन की वृद्धि करने वाले हैं. जो भी भक्तजन भक्ति पूर्वक इन स्तोत्रों द्वारा
माँ भगवती की स्तुति करते हैं, माँ की कृपा से, माँ का आशीर्वाद से उन भक्तजनों के जीवन में सदा सर्वदा रिद्धि सिद्धि रहती है। वह भक्तजन, वह साधक जन माँ के आशीर्वाद से जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ वहाँ उन्हें कार्य में सिद्धि प्राप्त होती है, धन लाभ होता है, उनका यश, उनका मान, उनकी कीर्ति बढ़ती है, वह आरोग्य प्राप्त होते हैं, दीर्घायु को प्राप्त होते हैं, उनकी कभी अकाल मृत्यु नहीं होती, वह पूर्ण आयु का भोग करते हुए धर्म के मार्ग पर चलते हुए धर्मानुकूल कर्म करते हुए इस माँ जगजन में माँ जगदम्बा की आराधना अर्चना करते हुए परम कल्याण को प्राप्त होते हैं। आप सभी अपना ध्यान माँ के चरण में ले जाइए और भक्ति भाव से एकाग्रचित होकर के विशुद्ध मन से इन स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति कीजिए। माँ भगवती आप शरणार्थ भक्तों का कल्याण करें, आप सबका मंगल करें। ध्यान ओम प्रभापते संस्थिता कन्या कर बाल हस्ता से हस्ते शक्र गापर जने विभ्रामलाशिधर दुर्गा त्रिनेत्रा भजे ओम दिव्युभात ಶೋಷಂತಿ ನಾತೇಷಾಂ ದುಷ್ಕೃತಂ ಕಿಂಚಿತ್ ದುಷ್ಟಿಲೋಕಾ ನ ಚಾಬಲಃ ಭವಿಷ್ಯತಿ ನ ದಾರಿದ್ರ್ಯಂ ನ ಚ ವೇಷ ವಿಯೋಜನಂ ಶತ್ರುನೋ ನ ಭಯಂ ತಸ್ಯ ದಸ್ಯುತೋ ವಾ ನ ರಾಜನಃ ನಾಶಸ್ಥಾ ನರದೋ ಯೋಗಾತ್ ಕದಾಚಿತ್ ಸಂಭವಿಷ್ಯತಿ ತಸ್ಮಾತ್ ಮಮೇತಂ ಮಾಹಾತ್ಮ್ ಪ್ರಹೇತಭ್ಯಂ ಸಮಾಹಿತೈ ಶೋತಭ್ಯಂ ಚ ಸದಾ ಭಕ್ತ್ಯಾ ಪರಂ ಸ್ವಸ್ಥೈರಹಿತ ಉಪಸರ್ಗಾನ ಶೇಷಾಸ್ತೋ ಮಹಾಮಾರಿ ಸಮರ್ಥವಾನ್ ತಥಾ ತ್ರಿವಿಧಮುತ್ಪಾದ ಮಹಾಮ್ಯಂ ಶಮಯೇ ನಮಃ ಯತ್ರೆ ತತ್ ಪಠ್ಯತೆ ಸಮ್ಯಕ್ ನಿತ್ಯಮಾಯತನೇ ಮಮ ಸದಾ ನಾ ವಿಮೋಕ್ಷಾಮಿ ಸಾನಿಧ್ಯಂ ತತ್ರ ಮೇ ಸ್ಥಿತಂ ಭರೆ ಪ್ರದಾನೆ ಪೂಜಾಯಾಮ್ ಅಗ್ನಿಕಾರೇ ಮಹೋತ್ಸವೇ ಸರ್ವಂ ಮಮೇತಚ್ಚರಿತಮುಚ್ಚಾರ್ಯಂ ಶಾಭ್ಯಮೇವ ಚ ಜಾನತಾ ಜಾನತಾ ವಾಪಿ ಫಲೆ ಭೂಯಾಂ ತಥಾ ಕೃತಂ ಪ್ರತಿ ಶಿಕ್ಷಾಮಹಂ ವಿದ್ಯಾ ಮನ್ಯ ಹೋಮಂ ತಥಾ ಕೃತಂ ಶರತ್ಕಾಲೇ ಮಹಾಪೂಜಾ ಕ್ರಿಯತೆ ಯಾಚ ಭಾಷಿಕೆ ಪಶ್ಯಾಮಮೇತಂ ಮಹಾಂತಂ ಶ್ರುತ್ವಾ ಭಕ್ತಿ ಸಮನ್ವಿತಃ ಸರ್ವಾಭಾಧಾಭಿರ್ಮುಕ್ತ ಧನಧಾನ್ಯ ಸುಧಾನ್ವಿತಃ ಮನುಷ್ಯೋಮತ್ರ ಸಾಧೇನ ಭವಿಷ್ಯತಿ ನ ಸಂಚಯ ಶ್ರುತ್ವಾ ಮಮೇತಂ ಮಾಹಾತ್ಮ್ ತಥಾ ಚೋತ್ಪತ್ಯಃ ಶುಭಾಃ ಪರಾಕ್ರಮಂ ಚ ಯುದ್ಧೇಷು ಜಾಯತೆ ನಿರ್ಭಯಃ ಪುಮಾನ್ ಋಭವಃ ಸಂಕ್ಷಯಂ ಯಾತೆ ಕಲ್ಯಾಣಂ ಚ ಪ್ರಪದ್ಯತೆ ನಂದತೆ ಚ ಕುಲಂ ಪುಂಸಾ ಮಾಹಾತ್ಮ್ ಮಮ ಶೃಣ್ವತಾಂ ಶಾಂತಿ ಕರ್ಮಣಿ ಸರ್ವತ್ರ ತಥಾ ದುಃಸ್ವಪ್ನ ದರ್ಶನೆ ಗ್ರಹ ಪೀಡಾಸು ಚೋಗ್ರಾಸು ಮಾಹಾತ್ಮ್ಯಂ ಶನುಯಾತ್ಮನ ಭುವಸರ್ಗಃ ಶಮಂ ಜಾತೆ ಗ್ರಹ ಪೀಡಾ ಚ ದಾರುಣಾ ದುಃಸ್ವಪ್ನಂ ಚ ನಿವೇದಿಷ್ಟಂ ಸುಸ್ವಪ್ನಮುಪಜಾಯತೆ ಬಾಲಗ್ರಹ ವಿಭೂತಾನಾಂ ಬಾಲಾನಾಂ ಜಾತಿ ಕಾರಕಂ ಸಂಘಾತ ಭೇದೇಷು ನಿರ್ಣಾ ಮೈತ್ರಿ ಕರುಣೋತ್ತಮಂ ದುರ್ಭಿತ್ತಾನಾಂ ಅಶೇಷಾನಾಂ ಬಲಹಾನಿಕರಂ ಫಲಂ ರಕ್ಷಾಭೂತ ವಿಶಾಚಾನಾಂ ಪಠನಾದೇವನಾಶನಂ ಸರ್ವಮೇತನ್ ಮಹಾತ್ಮ ಮಮ ಸನ್ನಿಧಿಕಾರಕಂ ಪಶು ಪುಷ್ಪಾರ್ಘ್ಯದೇಪೇಶ್ವಂದೇಪೇಸ್ತಥೋತ್ತಮೇ ವಿಪ್ರಾಣಾ ಭೋಜನೇ ಹೋಮೇ ಪ್ರೋಕ್ಷನೇ ಯಹರ ನಿರಂ
प्रधान हरते पापाने तथा रोग्यं प्रयच्छति रक्षां करोति भूतेभ्यो जन्मनां कीर्तनां युद्धेषु चरितं जन्मे दुःखधृत्यानिवर्हणम् तस्मै सुदेवैरे कृतं भयं पुंसां न जायते युष्माभिः सुदयो जाच ब्रह्मर्षिभिः कृता ब्रह्मणा च कृता सासो प्रयच्छन्ति शुभामते अरण्यप्रान्तरे वापि दावाग्ने परिपालितः दस्वभिर्भावितः शून्यगृहीतो वापि शत्रुभिः सिंहव्याघ्रानुजातो वा भने वामनहस्तिभिः राज्ञा वृद्धेन जाग्यतो बध्यो बन्ध्यो गतोऽपि वा आघूर्णितो वा भातेन सिंहः पोते महार्णवे पतसु चापि शस्त्रेषु सङ्ग्रामे विषधारुणे सर्वाबाधासु घोरासु भेदनाभ्यर्थितोऽपि वा स्वपर्णमय चैतं नरो मुञ्चेत सङ्कटा मम प्रभावा सिंहजातस्य भो व्यलिनसुधा दूराधेव लायन्ते स्मरत्पश्चरितं मम विशुर्भा च इत्युक्त्वा सा भगवते चण्डिका चण्डविक्रमा पश्यतामेव देवानां तत्रैवान्तधीयत तेऽपि देवानिरातङ्कः साधिकाराजसा पुरा यज्ञभागापुरः सर्वे चक्रुर्विहतालयः दैत्याशुतेभ्या निहते शुभे देवानि भोजुति जगदविध्वंसने तस्मै महोग्रोतलविक्रमे निशुम्भे च महावीर्ये शेषः पातालमाजयुः एवं मल्हति देवे स्वानित्यापि पुनः पुनः सम्भूय कुरुते भूप जगतः परिपालनम् एतन्भोजते विश्वम् देव विश्वम् प्रसूयते साध्याचिताय च विज्ञानम् तुष्टारुद्धिम् प्रयच्छति व्याप्तम् देतौ सकलम् ब्रह्माण्डम् मनुजेश्वर महाकाल्या महाकाले महामारे स्वरूपया सेवकाले महामारे सेवसृष्टे भवत्यजा हृदयम् कराति भूतानाम् सेवकाले सघातनी भवकाले नृणाम् सेवा लक्ष्मीर्वृद्धे प्रदाग्रहे सेवाभावे तथा लक्ष्मीर्विनाशाय भजायते सुधा सम्भोजिता पुष्पे धूपगन्धादिवे सुधा दुरादिवित्तम् पुत्रा च मतिम् धर्मे गतिम् शुभा अत्सत्कुञ्जिका स्तोत्र शिवाभाच शृणु देवी प्रवक्ष्यामि कुञ्जिका स्तोत्रमुत्तमम् येन मन्त्रप्रभावेण चण्डीलापः शुभो भवेत् न कवचम् नार्गला स्तोत्रम् कीलकम् न रहस्यकम् न सूक्तम् नापि ध्यानम् च नान्यासो न च वाचनम् कुञ्जिका पाठमात्रेण दुर्गा पाठफलम् लभेत् अधिभूयवरम् देवे देवानामविदुर्लभम् गोपनीयम् प्रयतुलेन स्वयो देविव पार्वति मारणम् मोहनम् वश्यम् स्तम्भोच्चाटनादिकम् पाठमात्रेण संसिद्धिर्कुञ्जिका स्तोत्रमुत्तमम् ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाये विच्चे ॐ ग्लौं ह्रों क्लीं ह्रों सः ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाये विच्चे ज्वलहं झं लं झं फट् स्वाहा नमस्ते रुद्ररूपिणे नमस्ते मधुमर्दिने नमः केशवहारिण्ये नमस्ते महिषासिने नमस्ते शम्भहन्त्रे च निशम्भासुरघातिने जागृतम् हि महादेवे जपम् सत्यम् गुरुस्वमे हैङ्काले शिष्यरूपायि हैङ्काले प्रतिपालिका हैङ्काले कामरूपिण्ये बीजरूपे नमस्ते चामुण्डा चण्डघाति च हैङ्काले वरदायिने विच्चे चाभजा नित्यम् नमस्ते मन्त्ररूपिणी ध्रां ध्रीं ध्रुं ध्रुर्जये पदुने
भावे भागदेश्वरी प्राणे कालिका देवी शाशे सोमे शुभं करो हम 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 प्रारूपिणे जम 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 भलाधिने भ्रां भ्रें भ्रो भैरवे भद्र भवादे ते नमो नमः हं तं जं तं जं तं यं जं वें दं एं वें हं जं धिलाघ्रं धिलाघ्रं त्रोटय त्रोटय धीतं कुरु कुरु स्वाहा पापे पुपाधरे पूर्णा खाते भूखे चरितः सासे सुं सप्तशती देव्या मन्त्रसिद्धिं जयस्वे इदं तु कुञ्जिका स्तोत्रं मन्त्रजागृतिहेतवे अभक्तेनैव दातव्यं गोपितं रक्ष पार्वति यस्तु कुञ्जिकया देवि हीनां सप्तशतीं पठे न तस्य जायते सिद्धिं परं हे रोदनं यथा अथ दुर्गाय पद्धराष्टक नमस्ते शरण्ये शिवेशानुकम्बे नमस्ते जगद्व्यापिदेवेश्वरोचे नमस्ते जगदन्त्यपादारविन्दे नमस्ते जगत्तारिणीताहि दुर्गे नमस्ते जगदन्तमालस्वरूपे नमस्ते महायोगिविद्यास्वरूपे नमस्ते नमस्ते सदानन्दरूपे नमस्ते जगत्तारिणीताहि दुर्गे अनाथस्य दीनस्य तुष्णातुरस्य स्वमेकानुतिर्देवनिस्तारकर्त्रे नमस्ते जगत्तारिणीताहि दुर्गे अरण्ये रणे दारुणे शत्रुमध्ये जले सङ्कटे राजगृहे प्रभाते स्वमेकानुतिर्देवनि अपारे महादुस्तरे चान्तघोरे विरक्सागरे वर्गनाम्बे हवायां स्वमेका गजदेविनिस्तारनौका नमस्ते जगत्तारि नित्राहि दुर्गे नमस्तं ेकदण्डधोरदण्डलीलम् समत्खण्डिता खण्डनाशेषशत्रोः स्वमेका गतभेर्णखण्डोत्रे नमस्ते जगत्तारिणीताहि दुर्गे स्वमेका ध्यानधराणां मुनिधनुजभराणां ध्यानमिहि
शब्द का नाद होगा, तीन बार ओम का उच्चारण किया जाएगा। आप सही भक्तजन भक्ति भाव से हृदय से बाहर निकालते लंबे स्वर से सभी ओम का पाठ करेंगे। माँ से यह प्रार्थना करते हुए कि माँ इन स्तोत्रों द्वारा, इन मंत्रों द्वारा जो आपकी स्तुति की गई है, इसे प्रसन्नता पूर्वक स्वीकार करो और हम भक्तों का वरदान दो, हम भक्तों का कल्याण करो। सभी भक्ति भाव से मां से प्रार्थना करते हुए ध्यान मुद्रा में तीन बार सभी एक साथ ओम का पाठ करेंगे।
बड़ा इस समय आप भक्तों को जो आरती का प्राप्त हुए हैं, इसमें जगजन्य के चरणों बैठ करके माँ भगवत की आराधना करने का, पुण्य अर्जित करने का, ये जगजन्य जगत माता का आशीर्वाद प्राप्त करने का आप भक्तों का सौभाग्य प्राप्त हुए हैं। वास्तव में वे लोग बड़े ही भाग्यशाली होते हैं जिन पर इस तरह से देवी की कृपा होती है, और जब महाभगवती उन भक्तों को अपने दरबार में बुलाती हैं, अपने चरण में बिठा करके उन्हें आशीर्वाद देती हैं, क्योंकि देवी के बुलावे के बिना जहाँ पर कोई आ नहीं सकता, इसकी कृपा के बिना जहाँ पर कोई बैठ नहीं सकता। तो इस तरह से सत्कर्म करना, भगवान की आराधना करना, तीर्थाटन करना, दीन दुखी की सेवा करना, परोपकार करना, तो ये धर्म कर्म जो है वास्तव में यही असली धन है। ये ऐसा धन है जो सदा सर्वदा इस जीव के साथ चलता है। धर्म जो है परलोक के मार्ग ही धर्म जीव एक, उस परलोक मार्ग में यदि जीव के साथ कुछ जाते हैं तो केवल मात्र यही धर्म जो है। बाकी संसारिक जितना भी धन जो है जीवन भर जो व्यक्ति एकत्रित करता रहता है, ये जही का जही धरा रह जाता है। इसलिए महर्षि व्यास जी ने 18 पुराणों का अध्ययन कर करके दो शब्द मनन का सार रूप में अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनद्वयं परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीडनम्, पाप और पुण्य की परिभाषा को बतलाते हुए ये कहते हैं। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनद्वयं, केवल मात्र दो शब्द उन्होंने कहा, परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीडनम्। परोपकार करना है जो है यही पुण्य है, यही असली धन है। पाप है पर परिणाम, दूसरों को दुख देना, कष्ट देना, दूसरे का धन छीन लेना, दूसरे का अधिकार छीन लेना, दूसरों को परेशान कर देना, तो ये पाप है। तो इसलिए हमेशा परोपकारी जीवन जीना चाहिए। भगवान की आराधना, जप पाठ, इस प्रकार से दीन दुखी सेवा करना, यही जो है वास्तव में असली धन है। कहते मैं आपका दृष्टांत दे रहा हूं कि एक बार एक व्यक्ति जो है बड़ा ही पढ़ा लिखा था, कुशाग्र बुद्धि मेधावी व्यक्ति था, और इस प्रकार से बहुत डिग्री हासिल कर ली, परंतु कहीं उसको रोजगार मिला नहीं। बड़ा प्रयत्न किया उसने और दर दर की ठोकरें खाई, सब डिग्रियां होते हुए, इतना जो है कुशाग्र बुद्धि होते हुए भी वह कहीं उसे रोजगार मिला नहीं, परेशान था। तो एक बार जो है वह नौकरी की तलाश में इंटरव्यू देने के लिए जा रहा था, पैदल रास्ता था, तो रास्ते में देख कड़ी धूप थी, और उस कड़ी धूप में वह जा रहा था, तो रास्ते में उसने देखा एक घसियारा जो है घास काटने वाला, घास काट रहा है, और साथ में भगवान का भजन जो है, भगवान का गीत जो है, भक्ति गीत गा रहा था, भगवान का भजन भी कर रहा है, बड़ा आनंदित है, प्रसन्नचित है, और घास काट रहा है। उसके उस भजन को सुनकर के उस नौजवान को बड़ा आश्चर्य हुआ। इस कड़ी धूप में जो बेचारा घसारा घास जो है काट रहा है, इतना निर्दन है और इतना आनंदित है, मस्त है भगवान के भजन में, वह उसके पास चला गया और जाकर उससे पूछा कि आप इतने आनंदित हैं, भगवान का भजन कर रहे हैं, साथ में घास काट रहे हैं, आप निर्धन हैं, घास काट करके आप इसे बेचते हैं, अपने परिवार को गुजारा करते हैं, कैसे आपका परिवार चलता है? तब उस घसियारी ने कहा कि मेरा परिवार ठीक से चलता है, कि मैंने बड़ी ऊंची आकांक्षाओं जो है प्राप्त करने के लिए कभी सोचा ही नहीं। परमात्मा की कृपा से मुझे जो मिलता है, जो घास करके जो भेजता हूं, जो मुझे मिलता है, मैं उसमें संतुष्ट हूं, संतोष है मुझे।
और मैं आनंदित हूं, संतुष्ट हूं। बेटा मुझे लगता है आप बहुत पढ़े लिखे हैं, ज्ञानवान हैं, मैं आपको क्या समझा सकता हूं। बेटा धन ही सब कुछ नहीं है, धन ही जो है जिस सब कुछ नहीं है, संतोष रूपी धन एक ऐसा है जिसके पास संतोष रूपी धन है उसके सामने कुछ सब के सब धन जो है सब जो है फीके पड़ जाते हैं। इसलिए संतोष धन जो है वह मुझे प्राप्त है। मैं घिसियारा हूं, घास काटता हूं, व्यक्तिगत संकल्प ऊंचा होना चाहिए। बड़ा आनंद आता है, मैं मेहनत करके परिश्रम करके मुझे दो पैसे जो मिलते हैं उससे मेरा परिवार चलता है, मैं भगवान का भजन भी कर लेता हूं। चलते चलते आप देखिए ऐसा नहीं घर गृहस्थ में रहते भजन नहीं होता, कहते हमें समय नहीं मिलता। आप भोजन बना रहे हैं, भोजन करते करते आप भजन कर सकते हैं, कोई भी कार्य करें, ऑफिस में बैठे हुए खाली समय है भगवान का स्मरण कर सकते हैं, भजन कर सकते हैं, जो खाली समय मिलता है आप किसी मंत्र का जप कीजिए। तो इस प्रकार से क्योंकि श्वास का भरोसा नहीं, तभी कहा है श्वास श्वास हरि नाम जप, भीतर श्वास मत खोए, ना जाने श्वास का आना होए ना होए। हमारे एक श्वास का भरोसा नहीं है, अभी हम बात कर रहे हैं दूसरा शब्द मुख से निकले कि ना निकले। इसलिए श्वास में जो है भगवान का स्मरण रहे, उसका ध्यान रहे, उसका नाम रहे, नाम जप जो है जो करते रहना चाहिए। बेटा इस प्रकार से ये सब कुछ जो है आप जो देख रहे हैं, मेरा एक संकल्प है मैं निर्धन हूं परंतु मैं संतुष्ट हूं, फिर भी मेरा जो संकल्प है आप सामने देख रहे हैं जी, जिस रास्ता जो रास्ता छोड़कर मेरे पास आए हैं उसी के सामने जो है पास में वह कुआं जो है, उस कुएं को जो है मैं भीख मांग करके जो है एक संकल्प था कि मैं जहां पर कुआं बनवाऊंगा। और राहगीर जो है रास्ते में जाने वाले जो है वह जब इधर से जाएंगे जहां बैठेंगे और जो है ये शीतल जल पिएंगे उनको आत्म तृप्ति होगी और उस समय जो मुझे खुशी होगी उसका कोई वर्णन नहीं कर सकता। तो गरीब होते हुए भी भीख मांग करके जो है मैं ये कुआं जो है इसका निर्माण करवा दिया। तो इसलिए जो है परोपकार जो है मनुष्य के हृदय में जो परोपकार की भावना होनी चाहिए। तो इसलिए ज्यादा धन जो है हो जाए, भले कितने बड़े बड़े सेठ लोग हैं इतना धन है परंतु सुखी नहीं अशांत है। कभी जाकर देखिए, कहते कि एक बार एक व्यक्ति जो है वह उसने भक्ति की भगवान की साधना की, बड़ा निर्धन व्यक्ति था, भगवान उसके भक्त प्रसन्न हुए, दर्शन दिए और भगवान ने कहा कि भर मांगो, आपकी जो इच्छा हो मुझसे वरदान मांगिए। तो कहता महाराज बड़ा गरीब हूं निर्धन हूं, धन का वरदान दीजिए मैं धनी हो जाऊं धनवान हो जाऊं। तो भगवान ने कहा कि मैं आपको पहले दो धनवानों के घर में भेजता हूं, वहां पर जाओ और देखो, उसके बाद फिर आना और मैं आपको धनवान बना दूंगा। एक दिन दिया तो कहा कल आप चले जाना और परसों मेरे पास आ जाना, इसी स्थान पर यही मिलूंगा आपको। दो धनवान सेठों के नाम बतला दिए, जाइए। दूसरे दिन वह गया तो पहले का नाम पूछा किससे, इस प्रकार जहां पर एक सेठ रहते इस नाम का। तो व्यक्ति ने कहा किसका नाम ले लिया, ऐसे कंजूस व्यक्ति का ऐसा नाम लिया कि दिन भर खाना नहीं मिलेगा। खैर पूछते पूछते वहां पर पहुंचा तो देखा वे सेठ जी जो है बैठे हुए घर में भोजन कर रहे थे, सूखी रोटी पानी में भिगो करके खा रहा है। तो जब वह व्यक्ति पहुंचा तो शेर ने कहा क्या चाहिए, तो उसे देखकर नहीं कुछ नहीं चाहिए, पर नाम किया चलक बस आपके दर्शन करने के लिए आया था। वहां से चला दूसरे शेर के घर में, वहां पर गया तो जब उसका नाम पूछा तो सबने जिससे पूछा वह साथ चल करके उसके घर तक छोड़ा, आइए मारे मैं छोड़ के आता हूं। वहां पर पहुंचा और जो है उस सेठ ने उसको बड़ा आदर किया, उसका बिठाया और जो है जल पिलाया। फिर जो है भोजन का समय था, भोजन के बाद रात्रि हो चुकी थी, सायंकाल था, तो उसने कहा कि अब कहाँ जाओगे, यहीं रुक जाइए। सायंकाल का भोजन जो है वहां पर दोनों इकट्ठे करने लगे, अनेक प्रकार के पदार्थ से वहां पर तैयार हुए, सेठ के घर में परोसे गए और जो है अब व्यक्ति जो है भोजन करने लगा और साथ में सेठ जी बैठे हुए हैं, उसके लिए जो है
सूखी रोटी और मूंग की दाल। तो उसने कहा महाराज जी क्या, तो उसने कहा डॉक्टर ने मना किया है, डायबिटीज है, खा नहीं सकता कुछ भी, बस यही सूखी रोटी खाता हूं। धन की कोई कमी नहीं है, तो वहां से उन्हें प्रणाम करके प्रातः का लौटा। अब अगले दिन जो है भगवान के फिर दर्शन हुए। अब उसने कहा कि प्रभु बस मुझे कुछ नहीं चाहिए, आपका आशीर्वाद चाहिए, आपकी कृपा बनी रहे, अब कुछ नहीं, धन नहीं चाहिए मुझे कुछ भी। जो तंदुरुस्त है, जो पचा सकता है, उसके लिए व्यक्ति जो है परेशान है। जब तक संतोष नहीं है तो कुछ भी नहीं है। तो इसलिए जो है वे व्यक्ति जो है भगत सियारा जो समझाते हैं उस व्यक्ति को कि मुझे संतोष है। तो जिस व्यक्ति के हृदय में परोपकार की भावना नहीं है, भले कितनी ऊंची आकांक्षा हो, हाँ यदि मेरा भी ऐसा स्वभाव हो जाता मैं दुखी रहता, परंतु मैं जो मेरे पास है उसमें बड़ा सुखी हूँ, आनंदित हूँ। और भगवान का दोनों समय जो है मैं धन्यवाद करता रहता हूँ। चंद मिनट जो है ये उस व्यक्ति के साथ उसकी मुलाकात हुई, उस वृद्ध व्यक्ति के साथ अनपढ़ था, कोई पढ़ा लिखा नहीं था, परंतु उस व्यक्ति को इतना ज्ञान हो गया कि विचार करने लगा मैंने कभी दूसरों की भलाई की चिंता की ही नहीं, कभी दूसरों का भला सोचा ही नहीं। ये अनपढ़ व्यक्ति जो है इसकी कितनी ऊंची सोच है, और रूखा सूखा खा करके भी ये संतुष्ट है, प्रसन्न है। तो इस प्रकार से ये मैंने कभी जी दूसरे के भलाई के लिए कभी सोचा नहीं, मुझसे तो ये अनपढ़ घसियारा जो है यही अच्छा है। उस वृद्ध घसियारे के जो है उन वचनों को सुनकर के जो है आप जो है उस व्यक्ति का जो है विचार ही बदल गए, उसके वचनों जो है उस व्यक्ति के जो है वह जो है जीवन का जो है उसे जो है कायाकल्प ही कर दिया, इस जीवन ही बदल दिया उसका जो है। अब उसने जो सोचे विचार मन से निकाल दे कि मैं कहीं नौकरी करूंगा, नौकरी की तलाश करूंगा। अब वही नगर में जो है अब जो है अनपढ़ लोगों को वह पढ़ाने लगा, सिखाने लगा, बच्चों को सिखाने लगा। अब जो गुरुदक्षिणा के रूप में जो भी बच्चे कुछ देते हैं उससे उसका परिवार उसका घर चलता था। इस प्रकार से करते करते आगे चल करके उसने जो है नेपाली भाषा में जो है रामायण की रचना कर दी। रामायण की रचना जो है उसने की नेपाली रामायण में जो है इस नेपाली भाषा में, और आज भी कहते हैं कि नेपाल में जो है ये रामायण नेपाली रामायण बड़ी श्रद्धा से लोग उसका पाठ करते हैं। ये जीवन उसने ऐसा जो काम कर दिया और वह जो है युवक जो था अपनी कृति से जो है अमर हो गया, जिसका नाम था भानुभक्त। जो भानुभक्त था जो जी नेपाल में इस प्रकार से जिसने जी नेपाली भाषा में जो है जो रामायण की रचना की, और आज भी लोग वहां पर जो है बड़ी श्रद्धा से उसका पाठ करते। बोलो सच्चे दरबार की जय। तो आप जो है दूसरों के लिए जो है यदि सोचते हैं तो परमात्मा जो है वह स्वयं तुम्हारी सहायता करेगा, हमेशा आपके अंग संग रहेगा। इसलिए मनुष्य जो है ऊंची आकांक्षाओं के मोह में न पड़ करके जो है जो मिले उसी में संतोष करना चाहिए। कभी ये नहीं है कि पड़ोसी के पास इतना क्यों है, आज व्यक्ति दुखी क्यों है, कि इसके पास ऐसा क्या है, इसके पास क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं, जो उसके पास है उसका तो भोग करता नहीं है, उसका सुख प्राप्त करता नहीं, दुखी है, ये इतना उन्नतशील कैसे हो गया, देख देख के सुन सुन के वह परेशान हो जाता है दूसरों को देख करके, और अपने पास जो है उसमें उसके सुख का वह भोग कर नहीं पाता, जीवन भर दुखी रहता है। इसलिए जो उस देवी की कृपा से प्राप्त हुआ है मनुष्य जो है उसमें संतोष करे और हृदय में परोपकार की भावना रखें। इस प्रकार से जो ऊंची आकांक्षा में मोह में न पड़ करके जो मिले उसमें जो संतोष करते हैं, परोपकार में लगे रहते हैं, इसलिए वह सर्वत्र कल्याण को प्राप्त होते हैं। उनके जीवन कभी अमंगल नहीं होता, उनका सर्वत्र जो मंगल मंगल होते हैं। आप दूसरे का मंगल करोगे तो आपका अपना आप ही जो है आपका मंगल हो जाएगा। जो दूसरों के लिए मंगल सोचते हैं उसका अपने आप जो है मंगल होता है। इस प्रकार से क्योंकि आप जिसका मंगल कर रहे हैं, जिसके लिए मंगल कामना करते हैं, मंगल सोचते हैं, उसके हृदय में जो बैठा हुआ है वह आपको खाली वह दाता जो खाली नहीं उठाएगा,
आपका भी हमेशा मंगल करेगा। और दूसरों का भला करने पर जो है आप दूसरों की जो है जब किसी प्रकार से सहायता करते हैं, कोई बीमार है और उसे ले जाते हैं, उपचार करवाते हैं, वह ठीक हो जाता है, और इस प्रकार से उस समय जो आपकी आत्मा को संतुष्टि मिलती है, जो आनंद आता है, वह अवर्णनीय है, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। इसलिए जब मनुष्य जो है ऐसी जैसे भावना जो है अपने हृदय में रखता है, शुद्ध भावना, विशुद्ध मन से भगवान का स्मरण करते, भगवान से प्रतिदिन प्रार्थना करता है, मुझसे भलाई के काम ही हो। प्रातःकाल सायंकाल जब प्रार्थना की जाती है तो वह देवी की कृपा होती है, देव कृपा होती है, और मनुष्य की बुद्धि बिल्कुल शुद्ध रहती है, उसमें कभी विकृति नहीं आती, क्योंकि जिन पर जो भगवती प्रसन्न होती है माँ, उन्हें सद्बुद्धि सद्ज्ञान देती है, और जिन्हें इस प्रकार सद्बुद्धि सद्ज्ञान प्राप्त हो जाता है उनकी बुद्धि कभी विकृति नहीं आती, उनकी बुद्धि में कभी कोई बुरे विचार नहीं आते हैं, हमेशा अच्छे विचार आते हैं, और वह भलाई के रास्ते पर चलते हुए भले कर्म करते हुए वह परम कल्याण को प्राप्त होते हैं। इस संसार में भी समस्त सुखों का भोग करते हुए उनका परलोक भी जो है कल्याण में हो जाता है। बोले सच्चे दरबार की जय। तो बड़े ही भाग्यशाली हैं जो भक्तों को माँ की कृपा से, माँ के आशीर्वाद से इस जगजन्य जगत माता के दरबार में आकर के माँ के चरण बैठ करके जो पुण्य कर्म करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। ऐसी मान्यता है कि इस तरह से ये आरती की परम पवित्र वेला ही, क्योंकि साधक जो है जब भी कोई शुभ कर्म करना होता है उसके लिए विचार किया जाता है कि किस समय किया जाए, तिथि का विचार किया जाता है, दिन का विचार किया जाता है। अब देखिए कितना उत्तम समय है, जी सायंकाल की वेला ही, आरती का समय ही, स्थान कौन सा है, माँ का दरबार, जगजन्य का दरबार जो है जिसके चरणों देवता नतमस्त होते हैं, ऐसे दरबार में आकर के आप भक्तों को इस जगजन्य जगत माता की आराधना करने का, माँ की अर्चना पूजा करने का, माँ की प्रार्थना करने का जो है, और भगवती का विशेष आशीर्वाद प्राप्त करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। तो जिस भाव से कहते हैं कि इस समय इस आरती की परम पवित्र वेला में जो भी भक्त जिस भाव से माँ से प्रार्थना करते हैं, जय भगवती उसी रूप से उनकी प्रार्थनाओं को स्वीकार कर करके उन्हें वरदान देती हैं, उन्हें आशीर्वाद देती हैं, जिस आशीर्वाद से बस साधक जो परम कल्याण को प्राप्त होते हैं। जो धनार्थी धन की कामना करते हैं, जय भगवती धन लक्ष्य का उन्हें वरदान देती हैं। जो पुत्रार्थी पुत्र की कामना करते हैं, जय भगवती जो है उन्हें संतान सुख का वरदान देती हैं। जो आरोग्यता के लिए माँ से प्रार्थना करते हैं, जय भगवती उन्हें निरोगी जीवन देती हैं। इस प्रकार जिस भाव से जो भक्तजन माँ से प्रार्थना करते हैं, भगवती उसी रूप से उन्हें आशीर्वाद देती हैं, और माँ के आशीर्वाद से उन भक्तों की सब मनोकामना पूर्ण होती हैं, कार्य सिद्ध होते हैं। आप सभी दोनों हाथ जुड़ करके इन तीनों माताओं से, माता महाकाली, माँ लक्ष्मी वैष्णवी और माता महासरस्वती, जिनके दर्शनों के लिए, जिनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आप सभी माँ के दरबार में आए हैं। आप जो मन की कामना लेकर के माँ के दरबार में आए हैं, अपनी मनोकामना को भगवती के सामने रखते हुए माँ से प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, आपकी कृपा से आपके दरबार में जहाँ बैठ करके हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है पुण्य अर्जित करने का, हे भगवती माँ, आपके चरणों में हम सब भक्तों के ये करवत प्रार्थना ही कि भगवती इसी तरह से हम पर अपनी कृपा बनाए रखना, हमें सद्बुद्धि सद्ज्ञान देना, हम भक्तों के कष्ट को दूर करना, अपने चरणों की अचल भक्ति प्रदान करना, सर्वदा हम पर दया दृष्टि बनाए रखना, ऐसी कृपा करना ताकि हम धर्म के मार्ग पर चलते हुए, धर्मानुकूल कर्म करते हुए, भलाई के रास्ते पर चलते हुए, भले कर्म करते हुए, आपके चरणों की भक्ति करते हुए कल्याण को प्राप्त हो सके। बोलो सच्चे दरबार की जय। तभी भजन की वेला निवेदन करा श्री विजय कुमार जी मां के चरण में भजन प्रस्तुत करेंगे। आप सभी भक्तों से कीर्तन से सहयोग देना से मिलकर बोला ताली बजाते हो श्री विजय कुमार जी। जय करा शेरा वाली सच्चे दरबार की जय। लाल चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भक्तों के लाल। लाल चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भक्तों के। रूप कन्या का मैया बना के चली है माँ भक्तों के। कन्या का मैया बना के चली है माँ भक्तों के।
आई चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भक्तों के अपने अपने हाथ उठा कर सके माँ के चरणों में अपने अपने हाजिर दीजिए। हाथ सब ऊपर माँ भगवती और भक्तों के हाजिर से विचार करें। आपके झोलिए भरे आपके मर्यादे पूरे करें। आपका जीवन खुशी से भरता दिखे। लाल रंग मैया तेरी शक्ति की पहचान है। गुलाब रंग में तेरा प्यार बेशुमार है। लेके चुनरी हीरों वाली चली है माँ भक्तों के। चुनरी हीरों वाली चली है माँ भक्तों के। प्यारी चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भक्तों के। मैया तेरी रहमत बरसे। मैया तेरी रहमत बरसे। सारी कायनात से लेने को तरसे। कायनात से लेने को तरसे। रूप सबसे सुंदर सजा के चली है माँ भगतों के। रूप सबसे सुंदर सजा के चली है माँ भगतों के। ओ प्यारी चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भगतों के। चुनरी माँ सिर पे सजा चली है माँ भगतों के। रूप कन्या का मैया बना के चली है माँ भगतों के। पीले पीले शेर पे माँ शेर सवारी है। दर्शन दे दो मैया अब मेरी बारी है। दर्शन दे दो मैया अब मेरी बारी है। और चुनरी सितारों वाली चली है माँ भगतों के। और चुनरी सितारों वाली चली है माँ भगतों के। ओ लाल लाल चोला माँ के अंग बिराजे। लाल लाल चोला माँ के अंग बिराजे। अंग बिराजे मैया बड़ा प्यारा लागे। बिराजे मैया बड़ा प्यारा बाटे सबको मुरादे मेहरों वाली चली है माँ भगतों के। बाटे चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भगतों के। चुनरी माँ सिर पे सजा चली है माँ भक्तों के। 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 चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भगतों के। लाल चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भगतों के। लाल चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भगतों के। लाल चुनरी माँ सिर पे सजा के चली है माँ भगतों के। रूप कन्या का मैया बना के चली है माँ भगतों के। कन्या का मैया बना चली है माँ भक्तों के। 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 जयकारा श्री राम सच्चे दरबार की। कभी भजन प्रस्तुत करेंगे श्री सुरेश जी।
जय करा शिरवली में दीदा बोल शिव जी गणेश माए विष्णु तशेष माए शिव जी गणेश माए विष्णु तशेष माए शिव जी गणेश माए विष्णु के शेष माए कर देने पूजा तेरी ब्रह्मा जी तेरा है कर देने पूजा तेरी ब्रह्मा जी तेरा है भगता प्यारियां नू दाती दे जयकारियां नू उच्चिया दबारियां नू मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है ओ मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है गणेश माए विष्णु शेष माए शिव जी गणेश माए विष्णु शेष माए कर देने पूजा तेरी ब्रह्मा जी तेरा है कर देने पूजा तेरी ब्रह्मा जी तेरा है भगता प्यारिया दाती दे जयकारिया उच्चिया दबारे परनाम दाती मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है सुन तेरे पवन नू मैं मेरा सजदा है दीद कर मंदरों दी मन नहीं ओ रजदाए दीद कर मंदरों दी मन नहीं ओ रजदाए सोने तेरे पवना नु माए मेरा सजदाए सोने तेरे पवना नु माए मेरा सजदाए दीद कर मंदरों दी मन नहीं ओ रजदाए दीद कर मन नहीं रजदाए अम्बे सरकार दी मद दरबार दी अम्बे सरकार दी मद दरबार दी जग बिच शान है जग बिच शान है जग बिच शान है जग बिच शान है भगता प्यारियां नू दाती दे जयकारियां नू उच्चिया दबारियां नू मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है शक्ति है तेरी सारे शीश मन भांदे ने शक्ति है तेरी माए शीश मन भांदे ने देवी देव साधु संत मैं तेरी गांदे ने देवी देव साधु संत मैं तेरी गांदे ने शक्ति है तेरी सारे शीश मन भांदे ने शक्ति है तेरी सारे देवी देव साधु संत मैं तेरी गाउंदे ने देवी देव साधु संत मैं तेरी गाउंदे हो आए नवराते अच मद जगराते अच आए नवराते अच मद जगराते अच हुंदा गुण गान है हुंदा गुण गान गुण गान है भगता प्यारियां नू दाती जी जयकारियां
आरती मेरा परनाम है, मेरा परनाम दाती मेरा परनाम है। भगत प्यारे नुमा चरना का प्यान दिता, भगत प्यारे नुमा चरना का प्यान दिता, बचड़े निमाने नुमा भगती का दान दिता, बचड़े निमाने नुमा भगती का दान दिता। भगत प्यारे नुमा चरना का ध्यान दिता, भगत प्यारे हा बच्चे नी माने नुमा भगती दा दान दिता, बच्चे नी माने नुमा भगती दा दान दिता। खुशियां लियावे जो बेड़े पार लावे जो, खुशियां लियावे जो बेड़े पार लावे जो, मैया तेरा नाम है मैया तेरा नाम है, मैया तेरा नाम है मैया तेरा नाम है। भगत प्यारिया नू दाती दे जयकारिया नू उच्चिया दवारिया मेरा परनाम है, मेरा परनाम दाती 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 मेरा परनाम है। शिव जी गणेश माए विष्णु तशेष माए, शिव जी गणेश माए विष्णु तशेष माए, कर देन पूजा तेरी ब्रह्मा जी तेरा है, कर देन पूजा तेरी सच्चे दरबार की जय, तेरी कृपा से सारा जग काम करता, तेरी शक्ति देवी सूरज और चांद जगता, तेरी कृपा से ही सारा जग काम करता, तेरी शक्ति से ही सूरज और चांद जगता, तेरी कृपा से ही सारा जग काम करता, तेरी शक्ति ने सूरज और चांद जगता, तेरी कृपा से ही सारा जग काम करता, तेरी शक्ति से ही सूरज और चांद जगता, तू ही शीश का चांद जलाती है, ओ तू ही शीश का चांद जलाती है, जरा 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 तेरी जयकार करता, तेरी कृपा से सारा जग काम करता, तेरी शक्ति ने सूरज और चांद करता, तेरी कृपा से सारा जग काम करता, तेरी शक्ति से ही सूरज और चांद करता, तुम्हें भूल
तब शरण में तेरी हम आते हैं। राम हूँ जहाँ वाहना पाप रहता जग जगन तेरी जय जयकार कर। हो तेरा नाम हो जहाँ वाहना पाप रहता जग जगन तेरी जय जयकार करता। जयकारा शेरवालीदा बोल सच्चे दरबार की जय। मां तेरा चूड़ा भी लाल तेरा चोला भी लाल तेरा लालो लाल श्रृंगार तेरा चोला बिला तेरा लालो लाल श्रृंगार निमा तेरा लालो लाल श्रृंगार निमा करना है प्यार निमा
चोला मिला तेरा चोला मिला तेरा चोला मिला मैं तेरा लालो लाल श्रृंगार तेरा लालो लाल श्रृंगार वो तेरा लालो लाल श्रृंगार तेरी जोत जगावांगे कहंदी चारे पासे एदी चमकार निमां चारे पासे एदी चमकार निमां ओ कहंदी चारे पासे जोते दी चमकार निमां Oh,
अच्छे दरबार की है। स्वर्गांगन भेन मृदंग शंख धीरन नाद रूप जी हमान कोलाहल कलिता तम स्थान विद्या धर नृत्य कला सुखाय सचिया ज्योत वाली माता तेरी सदा ही जय। माँ भगवती की असी मन को हम पासे आप भक्त जनों के सायकाल के आरती में माँ के दरबार में सत्संग करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। आप बड़े भाग्यशाली ही पुण्यात्मा हैं जब भक्तों को इस आरती की पवित्र वेला में माँ के चरण में बैठ करके माँ भगवती की आराधना करने का पुण्य अर्जित करने का इस जगजन्य जगत माता का आशीर्वाद प्राप्त करने का आप भक्तों का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। माँ भगवती की इसी तरह से भक्तों की कृपा बनी रहे और भगवती के चरणों की सेवा का सौभाग्य सदा सर्वदा आप भक्तों को प्राप्त होता रहे। माँ वैष्णो देवी प्रसन्नता पूर्वक आप भक्तों को अपने दरबार में बुलाती रहे, अपना आशीर्वाद आपको देती रहे और माँ के आशीर्वाद से आप भक्तों के जीवन में सदा सर्वदा रिद्धि सिद्धि हो, आपके घरों में आपके परिवार में सुख समृद्धि हो, आप उत्तर उत्तर उन्नशील हो, उन्नति को प्राप्त हो और माँ वैष्णवी हर स्थान पर हर क्षण हर पल अंग संग आपकी रक्षा करें, आपकी दीर्घायु करें, आपके कारोबार में वृद्धि करें, सर्वत्र आपका मंगल मंगल करें। सर्वमंगल मांगल्य शिवे सर्वार साधि के शरण्य त्र्यंबके गौरे नारायणी नमस्ते। इस पवित्र वेला में आप सभी भक्तों को और जो श्रद्धालु माँ वैष्णो देवी दरबार की आरती को देख रहे हैं उन श्रद्धालुओं को भी माँ वैष्णो देवी की ओर से भूरी भूरी आशीर्वाद। आयुष्मान भव संतते भवन भव श्रीमान ससुहे भव प्रज्ञा भवन भव भूरिभूत करण धन कनिष्ठो भव तेजस्वी भव धैर्य गर्भ दलनी व्यापार दक्ष भव श्री शंभर पाद पुण्यरत सर्वोपकारी भव मंत्रार्थ सफला संतो पूर्ण संत मनोर्थ शत्रुनाम बुद्धिनाशोस्त मित्राणाम दयास्त शरीरवर्चस आयुष्यम आरोग्यमाभिधात् शुभमानम् हीयते धनं धान्यं पशुपुत्र लाभं सत्संवत्सरं दीर्घमायुः अस्तु दीर्घमायुः। माँ भगवती आप भक्तों की दीर्घायु करें, आपको सुख समृद्धि प्रदान करें, धन धन से समृद्ध करें, सब ओर से आपका मंगल करें, आपकी यात्रा को सार्थक करें। सच्चे दरबार की जय। तभी माँ भगवती की आरती होगी, आप सभी भक्त जन भक्ति भाव से माँ की आरती करेंगे, सब मिलकर बोलना ताली देते हैं। ओम जय अम्बे I'm gonna make it.
करके आपके सामने इस गुफा द्वार पर आ गए हैं। इस पवित्र गुफा का पूजन करेंगे, अखंड ज्योति का पूजन होगा, उसके उपरांत माँ भगवती की आरती उतारी जाएगी। आरती आप सब भक्तजनों के बीच में आएगी। शांति पूर्वक अपने अपने स्थान पर बैठे बैठे आरती की वंदना करना और माँ भगवती से अपने कल्याण के लिए परिवार की सुख समृद्धि के लिए प्रार्थना करना। बोलो सच्चे धर्म भाई की जय। प्रेम से बोलो जय माता दी। सम्मल बोलो जय माता दी। जय माता दी। जय माता दी। जय माता दी।
सभी भक्तजन भक्ति भाव से दोनों हाथ जोड़कर के मां से प्रार्थना करेंगे समर्पण करेंगे। देहि सौभाग्य आरोग्यम देहि सौभाग्य आरोग्यम देहि मे परमं सुखम देहि मे परमं सुखम रूपं देहि जयं देहि रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि यशो देहि दिशो जहि ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाय विच्चे ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाय विच्चे सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चन दुःखभाग् भवेत् दुःखभाग् भवेत् शान्तिः शान्तिः और मानी मान माँ भगवती का नाम स्मरण करें। आप परम पूज्य पुजारी जी आरती प्रारंभ करते हैं। आप सभी आरती का आनंद लीजिए और माँ से प्रार्थना कीजिए, माँ भगवती आप सब भक्तों का मंगल करें। जय माता दी। प्रथमें गुरु जी को वंदना, द्वितीय याद गणेश, तृतीय शिवराज शारदा, मेरे कार्य करो हमेश जय माँ, आनंदे आनंद करो कल्याणी कल्याण, मैं आठ पैर जो सतगड़ी जो चरना दान जय
खड़गं चक्रगदेशु चापवर्गं शूलं वशुण्डं शिरा सङ्गं सन्दललिङ्गलेषु नयनं सर्वाङ्गभूषा विलां नीलां सुमद्युतिमासपादशिकां सेवे महाकालिकां जामस्तौ सविदे हरोकमलजो हन्तुं मधुकेटवम् अक्षा सत्परिशं कलेषु कुलशम् अधमं धनुष्कुण्डिका दण्डं शक्तिमशिन्दधर्मजलजं घण्टासुराभाजनम् शूलं पाजुदर्शने च दधति हस्ते प्रसन्नायणां सेवे सेवमर्दिनीमिह महान् घण्टा शूलहलादिसङ्गमुसले चक्रं तनौ सायकम् अक्षाजेतलिङ्गलाङ्गविलसत् शीताचतुर्याप्रभां गौरी देहसमद्भवाङ्गजगताम् आधारभूता महा पूर्वा अत्र सरस्वती मनुवरे शुम्भादिरेतायिनी तुमेव माता च पिता तुमेव तुमेव बन्धो दृढभा तुमेव तुमेव विद्या दैनं तुमेव तुमेव सर्वं महदेव देव शान्ताकारं जगजयनं परमनागं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवेद्यानुभङ्गं वन्दे विष्णो भगवन् सर्वलोकैकनाथम् अच्युतं केशवं रामनारायणं शिशुदामोदरं वासुदेवं माधवं गोपिकामलमं जानकीनायकं श्रीरामचन्द्रं भजे हरे मुरारे मुरारे गोविन्द गोपालमन्तशोदे ज्ञानं पदेहि शरणं पदेहि विद्या पदेहि भगवन् नमस्तुते कृत्या ज्योता वाली माता तेरी सहाय पंचफूला रानी माता तेरी सहाय सर्वदा बला कर वाली माता तेरी सहाय सारे संसार विश्रांति देने वाली माता तेरी सहाय विनाश का मात करने वाली माता तेरी सहाय गुफा विच निवास करने वाली माता तेरी सहाय लोकड़ा बीट आग तेरी बड़ो सच्चे दरबार की जय धर्म की धर्म की धर्म की अधर्म का अधर्म का अधर्म का प्राणियों में प्राणियों में प्राणियों में विश्व का विश्व का भारतवर्ष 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 हर हर महादेव गुरु बाबा शिव की जय सनातन धर्म की जय गौ माता की जय बोलो सत्य दरबार की जय पूज्य गुरु महाराज की जय पूज्य माता पिता की जय बोलो सत्य दरबार की जय आशीर्वाद प्राप्त हो सबकी मनोकामना पूरी हो जकारा शरण वाली दा बोल सके ना।